आज दोपहर को हमें मन किया शरीफ मुर्गी के मीट खाने का, तो हमने सोचा क्यों ना शरीफ मुर्गी के मीट का चिकन करी बनाया जाए। तो सबसे पहले मैं और मेरा कलुआ दोस्त ने अपने बगल वाले गांव से जाके 1.5 किलो शरीफ मुर्गी का मीट खरीद के लाया। उसके बाद दीदी ने कढ़ाई पे गैस चढ़ा के उसमें डाला सरसों का तेल, 2 तेज पत्ता और सूखा हुआ लाल मिर्च। तेल गर्म हो जाने के बाद उसमें डाला कटा हुआ प्याज, प्याज लाल हो जाने के बाद उसमें डाला शरीफ मुर्गी का मीट डाल के थोड़ी देर चलाने के बाद उसमें डाला स्वाद के अकॉर्डिंग नमक, हल्दी पाउडर और कूटा हुआ लहसुन, गरम मसाला और मरीच का पेस्ट। फिर मसाले को अच्छे से मिला के उसे 10 मिनट के लिए ढक दिया नमक और हल्दी में पकने के लिए। 10 मिनट बाद उसमें डाला जीरा धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, मीट मसाला, 2 कटा हुआ टमाटर और धनिया का पत्ता। ये अभी इसलिए डाल रहे ताकि अच्छे से पके इसके अंदर का कच्चापन दूर हो जाए। तो सभी मटेरियल डाल के उसको अच्छे से भूनते भूनते कुछ इस तरह से दिखने लगा, तो उसमें ग्रेवी बनाने के लिए थोड़ा सा पानी ऐड किया और 5 मिनट पकाने के बाद बनके तैयार है शरीफ मुर्गी के मीट का चिकन करी। तो मैं चला शरीफ मुर्गी के मीट का लुत्फ उठाने। बाकी आपने कभी शरीफ मुर्गी का मीट खाया कि नहीं, कमेंट में जरूर बताना।